हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल इंडियन देसी नुस्खे में। दोस्तों, सर्दी आते ही हम और आप सर्दी से बचने के लिए क्या क्या नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी हमें सर्दी जुकाम हो ही जाता है। सर्दी होने से सीने में कफ जम जाता है, जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत होती है। अगर जल्दी कफ का इलाज ना किया तो ये एक बड़ी समस्या बन जाती है। दोस्तों, आज का वीडियो कफ के ऊपर ही आधारित है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे केला और शहद के मिश्रण का सेवन करके सीने में जमे हुए कफ को पूरी तरह दूर कर सकते हैं। अगर बच्चों में गले की खराश या लगातार खांसी आने की शिकायत हो तो उनके लिए ये मिश्रण रामबाण है। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि केला हमारे शरीर के लिए बहुत लाभदायक फल है और ये पेट के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। केला खाने से एनर्जी के साथ साथ भरपूर मात्रा में विटामिन ए, विटामिन बी और मैग्नीशियम मिलता है। इसके साथ साथ केले में विटामिन सी, बी6, पोटेशियम, थायमीन, राइबोफ्लेविन भी होता है, जो बच्चों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो आइए दोस्तों, अब इस मिश्रण को कैसे बनाते हैं मैं आपको बताता हूँ। इस मिश्रण को दोस्तों बहुत ही बनाना आसान है। इसके लिए आपको चाहिए 2 केले। डॉट वाले केले ज़्यादा अच्छे होते हैं, और शहद और गर्म पानी। अब आपको सबसे पहले करना क्या है, एक बाउल में दोनों केलों को छील लीजिए। केलों को छील लीजिए। अब ये केले छील गए हैं, तो इसको आप किसी लकड़ी या प्लास्टिक के चम्मच से इसको अच्छी तरह मैश कर लीजिए। दोस्तों, इसको मैश कर लेते हैं। केलों को अच्छी तरह आपको मैश करना है। याद रखिए, मैश करने के लिए आपको प्लास्टिक या लकड़ी का चम्मच ही इस्तेमाल करना है। ये आपका केला मैश हो गया है। अब इसमें आपको थोड़ा गर्म पानी मिलाना है। इसमें आपको गर्म पानी 400 ml खाली मिलाना है।
इसको पानी में अच्छी तरह और मिला लीजिए। अब इसमें आपको 2 चम्मच शहद मिलाना है। लेकिन दोस्तों, इस केले मैश किए हुए केले में जब पानी मिला दें तो इसको आधे घंटे के लिए छोड़ दें। ठंडा होने पर ही शहद मिलाएं। अगर गर्म पानी में शहद मिला देंगे तो शहद के जो गुण हैं वो अपने गुण गर्म पानी में खो देता है। जो इसकी खूबी है शहद की, वो गर्म पानी में खो जाती है। एक, दो, अब इसको अच्छी तरह आप मिला लीजिए। शहद को पानी ठंडा होने के बाद ही मिलाना है, क्योंकि हाई टेम्परेचर में शहद अपने गुणों को खो देता है। जब ये अच्छी तरह ठंडा हो जाए तब मिलाना है शहद। अब इसको आप प्लास्टिक की छन्नी से छान लीजिए। अब इसको आप प्लास्टिक की छन्नी लेकर छान लीजिए। इसको छान लीजिए। अब इसको दिन में आपको 100 ml 100 मिलीलीटर दिन में 4 बार लेना है, और रोज़ाना आपको ये नया पेस्ट बनाना है। जब भी आपको इस्तेमाल करना हो रोज़ाना नया पेस्ट बनाकर ही इसका सेवन करना है। ठीक है, तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। धन्यवाद। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर पर इस वीडियो को शेयर करें। और हाँ दोस्तों, अगर आपके कोई सवाल हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इस लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।